कोटा जिले में स्वाइन फ्लू से एक और मौत का मामला सामने आया है। मेडिकल कॉलेज के नए अस्पताल में भर्ती किशोरपुरा क्षेत्र निवासी जाकिर की कल देर रात 2:30 बजे मौत हो गई। उनको पिछले 3-4 दिनों से खांसी जुकाम था, लेकिन वह पास के ही किसी झोलाछाप क्लिनिक पर अपना उपचार करवा रहा था। तबीयत बिगड़ने पर उसे कल सुबह ही परिजन भारत विकास चिकित्सालय लेकर गए थे, जहां पर चिकित्सकों ने उसकी हालत की गंभीरता को देखते हुए मेडिकल कॉलेज के नए अस्पताल में उसे रेफर कर दिया, जहां पर उसके स्वाइन फ्लू पॉजिटिव होने की पुष्टि भी हुई। जाकिर की मौत के बाद कोटा जिले में स्वाइन फ्लू से मरने वालों का आंकड़ा 13 पर पहुंच गया है। वहीं अब तक 215 लोग पॉजिटिव सामने आ चुके हैं। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग ने जाकिर की मौत के बाद उसके नजदीक में संपर्क में आए लोगों को टेमीफ्लू की दवा भी दी है।